जैसे ही इस विमान का गेट खुला, हजारों लीटर पानी बाहर निकलने लगा। लेकिन सोचने वाली बात यह है, इतना पानी आया कहां से? ये कोई आम प्लेन नहीं है, इसे कहते हैं वाटर बॉम्बर एयरक्राफ्ट। पहले ये प्लेन एक बड़ी नदी या झील को ढूंढता है, फिर इसके नीचे लगे इस खास होल को खोला जाता है। दिखने में छोटा सा ये होल केवल 12 सेकंड में करीब 6000 लीटर पानी अंदर खींच लेता है। हाँ, सिर्फ 12 सेकंड। इतनी जल्दी तो आप अपने नल से बाल्टी भी नहीं भर पाते। फिर ये प्लेन सीधे उस जगह पहुंचता है जहां आग धधक रही होती है और ऊंचाई से पानी गिराकर आग को बुझा देता है।